फ्रेंड्स, टेबी टेकी चैनल में आपका स्वागत है। और आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ ये 1200 वोल्ट का ज़बरदस्त बोर्ड, जो कि काफ़ी ज़बरदस्त क्वालिटी के अंदर आता है। और इसके अंदर देखिए कैपेसिटर, हैवी कैपेसिटर लगे हैं, जो कि 4700 माइक्रोफेरेड एंड 50 वोल्ट के कैपेसिटर हैं। और ये इसके अंदर ट्रांजिस्टर है 5200 और 1943, जो कि बहुत ही हैवी ट्रांजिस्टर है। और इसका आउटपुट क्वालिटी दोस्त बहुत ही परफेक्ट है। ड्राइव करने के लिए हमें 30 6 एम्पियर का ट्रांसफार्मर चाहिए होता है, जो कि मेरे पास है। ये मेरा ट्रांसफार्मर है जो काफ़ी हैवी है। तो मैं इसमें एक बार कनेक्ट कर लेता हूँ और आपको इसका साउंड टेस्ट कराता हूँ। बास ट्रेबल का बोर्ड आता है, जिसकी साउंड क्वालिटी बहुत अच्छी निकलती है। और ये इसमें वॉल्यूम होता है, ये बास होता है और ये ट्रेबल होता है। तो और ये जो 3 पिन्स हैं ये ऑडियो आउटपुट के होते हैं, जो कि हमारा ये यूएसबी कार्ड के अंदर हम यूज़ करते हैं। तो फ्रेंड, इसको हम ऐसे कनेक्ट कर लेते हैं। ये हमारा कनेक्ट हो गया। और ये हमारा जो पावर है 5 वोल्ट हमें यहाँ से मिल जाता है। तो ये हमने कनेक्ट कर दिया। ये साइड वाला हमारा प्लस होता है और ये जो मिडल में होता है ये ग्राउंड होता है। ये देखिए, तो ये हमारा प्लस है और ये हमारा माइनस है। नॉर्मली हम इसके अंदर वायर इंसर्ट करके उसको टाइट कर देते हैं। तो मैं सेकंड स्पीकर का भी वायर कनेक्ट कर लेता हूँ। तो फ्रेंड, हमने ये स्पीकर के वायर लगा लिए हैं। हमारा ब्लूटूथ कनेक्ट हो गया है। तो हम इसको एक बार अब स्टार्ट करके चेक कर लेते हैं। Bluetooth mode paired. ये हमारा कनेक्ट हो गया है, देखिए।